बांधो न नाव इस ठाव बंधु, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कविता। बांधो न नाव इस ठाव बंधु कविता निराला जी ने अर्चना कविता संग्रह में संकलित है। अर्चना का प्रकाशन 1950 ईस्वी में हुआ था। बांधो न नाव इस ठाव बंधु कविता में कवि डलमऊ के पक्के घाट पर गुंबज के नीचे बैठकर अपनी पत्नी को याद करके यह कविता लिखते हैं। कवि नाविक को अपनी नाव इस जगह पर बांधने के लिए मना करते हैं जिस घाट पर उनकी पत्नी नहाती थी, जिसे देखकर उनकी आंखें टिकी रह जाती थी। विषय वस्तु: इस कविता में एक प्रेम कहानी का वर्णन किया गया है जिसमें पितृसत्तात्मक समाज में स्त्री के पीड़ा को व्यक्त की गई है। बांधो न नाव इस ठाव बंधु, पूछेगा सारा गांव बंधु। यह घाट वही जिस पर हंसकर वह कभी नहाती थी धंसकर, आंखें रह जाती थी फंसकर, कँपते थे दोनों पाँव बंधु। वह हंसी बहुत कुछ कहती थी फिर भी अपने में रहती थी, सबकी सुनती थी सहती थी, देती थी सबके दाँव बंधु। बांधो न नाव इस ठाव बंधु। भावार्थ: कविता में कवि अपनी प्रेम कहानी को प्रकट करते हैं। कविता में नायक के भावनाओं का चित्रण किया गया है। कवि कविता के सौंदर्य को याद करते हुए नाविक से कहते हैं कि हे बंधु, तुम अपनी नाव को इस ठाव यानी इस जगह पर मत बांधो। अगर तुम अपनी नाव को इस जगह पर बांधोगे तो सारा गांव तुमसे तरह तरह के प्रश्न पूछेगा, इसलिए तुम अपनी नाव को इस ठाव पर मत बांधो। वही घाट है जिस घाट पर मेरी प्रीतमा नहाया करती थी। मेरी आंखें उसे नहाते हुए निहारती रहती थी। हम दोनों यही मिला करते थे। वह हंसते हंसते बहुत कुछ कह देती थी लेकिन अपने में ही वह रहती थी। वह सभी की सुनती थी लेकिन किसी को कुछ नहीं कहती थी। वह सभी का अत्याचार भी सहती थी और वह सबको मौका भी देती थी। हे बंधु, हे भाई, तुम इस ठाव अपनी नाव मत बांधो। विशेष तथ्य: विगत स्मृतियाँ का भावपूर्ण चित्रण। डलमऊ के घाटों पर बैठकर लिखी गई कविता।